मैंने ज़िंदगी में एक ही चीज़ सीखी है कि इंसान को कोई चीज़ नहीं हरा सकती जब तक वो खुद हार ना मान ले। और अल्लाह पर यकीन वो ताकत है कि मिट्टी को भी सोना बना देती है। कभी भी कामयाब होने के बाद अपने अंदर ईगो मत लाना। मेरे बाबा ने मुझे एक मिसाल दी थी, कश्ती इसलिए नहीं डूबती क्योंकि वो समुंदर में होती है, डूबती तब है जब वो पानी को अंदर आने देती है।